वेलकम बैक दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल जीएम मेडिकल नॉलेज में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे जीडेक्स कफ सिरप के बारे में। दोस्तों, इस सिरप के बारे में आज हम आपको बताने वाले हैं। डॉक्टर रेड्डी ने इसको बनाया है। दोस्तों, इससे पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाएं। दोस्तों, ये जीडेक्स सिरप है, जीडेक्स कफ सिरप। दोस्तों, इसका इस्तेमाल खांसी में किया जाता है। जिनको खांसी हो जाती है, सूखी खांसी हो जाती है, बलगम वाली खांसी हो जाती है, ये दोनों तरह की खांसी में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, खांसी के लिए ये एक बहुत अच्छा सिरप है। इसका बहुत अच्छा रिज़ल्ट है। सर्दी से खांसी हो जाती है, उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। सूखी खांसी हो जाती है, उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, खांसी के लिए बलगम वाली जो खांसी होती है उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। खांसी के लिए बहुत अच्छा सिरप है ये। दोस्तों, इसको डॉक्टर रेड्डी ने बनाया है और इसको किसी भी मेडिकल स्टोर से हम आसानी से ख़रीद भी सकते हैं। इसका प्रिंट रेट 131 रुपये है। दोस्तों, वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।